एवरीवन, चले मिलाते हैं। ये एक पपाया का प्लांट, पपीते का प्लांट, और यहाँ पर इतने पास से दिख रही है हमें इस पपाया की फ्लावरिंग। देखिए, ये दिख गई येलो कलर का फ्लावर। वैसे तो पपाया का प्लांट डायशियस होता है ना। डायशियस का मतलब मेल अलग, फीमेल अलग। इसके जो मेल फ्लावर होंगे एक प्लांट पे अलग, और फीमेल फ्लावर होंगे वो एक प्लांट पे अलग। मगर यहाँ की जो कंडीशन है वहाँ पे देखिए, आपको 5 पेटल्स दिख रहे हैं, खूबसूरत से ग्रुप में फ्लावर निकले हुए हैं, है ना, बंच में फ्लावर निकले। और इसी प्लांट में अगर प्लांट फीमेल है तो, है ना, अगर फ्रूट्स बने तो फ्रूट्स बनते हुए हमें इस प्लांट पे तो नहीं, बट इसके बगल में एक प्लांट है, वो मैं दिखा देती हूँ। ये देखिए, कितनी डेंस फ्लावरिंग हो रखी है इसके अंदर। ये कितनी डेंस फ्लावरिंग हो गई, ये देखिए, है ना। यहाँ देखिए, यहाँ फ्रूट बन के रेडी है। अब फ्रूट्स दिखा देते हैं। ये देखिए, ये फ्रूट्स बन के रेडी हैं, और इससे भी ज़्यादा फ्रूट्स उसके बगल वाले प्लांट में लगे हुए हैं। यानी ये लगे हुए हैं, ये है आपके बंच के बंच पपाया लगे हुए। और फिर मिलते हैं, टाटा बाय बाय।